करूंगा। 6 नहीं तो 4 पैक तो बनाऊंगा ही। अरे बचाओ कोई, अबे साला पैक छोड़ के पेग लगाना पड़ गया लगता है। आज चोर रंगे हाथों पकड़ा गया। अरे कौन है बे? यार साला ये कहाँ से आ गया बे? क्या चोरी कर रहा है? अबे चोरी, गैस का स्मेल कहाँ से आ रहा है वही चेक करने आया था कि कहीं लीक तो नहीं हो रहा है। साला भलाई का जमाना ही नहीं, धम से उड़ जाएगा, मुझे क्या मरेगा। आप लोगों को एक मस्त चीज दिखाता हूँ, ये देखिए कैसे बैठ के चिल कर रहा है। चिल कर रहा है साला, इधर फटी पड़ी है। इतना टाइम तो सांप से डर लगता था, अब तो साला इंसानों से ज्यादा फटती है। तो बेवड़ा मुझे देखकर फ्रॉक पकौड़ा बनाने का बात कर रहा था, साला जैसे तैसे जान बचाकर भागा हूँ।